लांडी कोरंगी की सड़कों पर एक बार फिर मौत के परवाने मंडलाने लगे। पहले ही कई मासूम शहरियों और बच्चों को ये मौत परवाने कुचल चुके हैं। किस इदारे की है ये जिम्मेदारी, कौन बचाएगा मजीद कीमती इंसानी जाने। चंद रुपयों के एवज इन दनदनाते तेज रफ्तार डंपर, ऑयल टैंकर्स, कंटेनर्स को कौन सा महकमा आबादी के दरमियान से गुजरने वाली सड़क पर मौत बांटने की इजाजत दे रहा है। जब से लांडी दाऊ चौरंगी से कोरंगी सनती एरिया जाने वाली सड़क खस्ता हाली और टूट फूट का शिकार हुई, तब से ये हैवी ट्रैफिक लांडी कोरंगी के आबादी के दरमियान से गुजरने वाली सड़क पर चलने लगी। पहले कभी इन हैवी ट्रैफिक को इन सड़कों से गुजरने की इजाजत कतई ना थी, लेकिन भला हो इंतजामिया का, भला हो महकमा ट्रैफिक पुलिस का, जो सिर्फ चंद सौ रुपए के बदले इन हैवी ट्रैफिक को मौत का परवाना देकर लांडी कोरंगी की सड़कों पर खुलेआम चलने की इजाजत देते हैं। और ये हैवी ट्रैफिक के ड्राइवर हजरात सुपर हाईवे का रोड समझकर अपनी मनमानी करते हुए इतनी तेजी से गाड़ी चलाते हैं कि सामने वाला अगर बचना भी चाहे तो हैवी ट्रैफिक आउट ऑफ कंट्रोल होकर इसे अपने मनोवजनी टायरों तले कुचल देते हैं। 2018 से 2020 तक न जाने कितने लोग इन हैवी ट्रैफिक की वजह से हादसात का शिकार हुए, लेकिन हैवी ट्रैफिक के जितने भी हादसात हुए वो सब अल्लाह को प्यारे हो गए। पुलिस भी हस्बे रिवायत टैंकर या कंटेनर्स वाले की गलती समझकर इसके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर देते हैं, या तो फिर मरने वाले की फैमिली से सुलहनामा करवा देते हैं। क्या इन सब हादसात के जिम्मेदार इंतजामिया नहीं? क्या इन सब हादसात के जिम्मेदार ट्रैफिक पुलिस नहीं? क्या इन सब हादसात के जिम्मेदार मुंतखब नुमाइंदे नहीं हैं? पुलिस इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज क्यों नहीं करती, जो चलते फिरते इंसान को मौत के मुंह में धकेल देते हैं, और ये लोग इनके खिलाफ आवाज भी नहीं उठाते। कैमरामैन जुनेद के साथ शुएब परवेज, NN न्यूज़, कराची।